अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, वेलकम टू ग्रेड 4। दिस इज़ योर साइंस क्लास, टेक आउट बुक पेज नंबर 5। कल हमने डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में पढ़ा था कि डाइजेस्टिव सिस्टम में क्या होता है। मैंने आपको बताया था कि डिफरेंट ऑर्गन्स कंबाइन होते हैं और सिस्टम बनाते हैं। सो डाइजेस्टिव सिस्टम में जो ऑर्गन होते हैं वो होता है माउथ, फूड पाइप, स्टमक, स्मॉल इंटेस्टाइन एंड लार्ज इंटेस्टाइन। ठीक है, ये डिफरेंट ऑर्गन्स हैं, ये कलेक्टिवली वर्क करते हैं, कलेक्टिवली काम करते हैं, तो इससे डाइजेस्टिव सिस्टम बनता है। डाइजेस्टिव सिस्टम में फूड की डाइजेशन होती है जिसमें बहुत सारे ग्लैंड्स वर्क करते हैं। अब देखें, माउथ में सबसे पहले फूड जाता है, सो टीथ के ज़रिए वो फूड चीप होता है और फिर सलाइवा की मदद से उस वो सॉफ्ट हो जाता है, उससे एक बुलस बन जाता है। फिर ये बुलस जो है, टंग इसको रोल करके इस फूड पाइप के ज़रिए, इसको इसोफेगस भी कहते हैं, आपको मैंने बताया था, इस इसोफेगस के ज़रिए उस बुलस को पुश करते हैं स्टमक में। ठीक है, अब इसके बाद पढ़ेंगे स्टमक में फूड के साथ क्या होता है। नाउ कम टू योर बुक पेज नंबर 5। The muscles of stomach contract and relax and the food is broken down into smaller pieces. The walls of the stomach secrete digestive juices. Then bolus become a thick creamy mixture. It is called chyme. The stomach sends the chyme to the small intestine. The small intestine is like a thin tube. It receives digestive juices from the liver and the pancreas. Digested food is absorbed in the small intestine. Then blood carries it to different parts of our body. Only the useful substances from the food are taken up by blood and the remaining portion is the waste food. This waste food goes to the large intestine where water is taken up from this waste by the blood. Then the waste food is passed out through anus. Now come to the stomach. The bolus is passed through this pipe and enter the stomach. So what happened to the food in the stomach? The walls of the stomach, the muscles contract and relax. Okay? And the walls of the stomach release juice. The juice present in the stomach is hydrochloric acid. What is the name of that juice? Hydrochloric acid is present in the stomach. The bolus and the juices make a chyme from digested food. This chyme is when the digested food and the acid combine, it forms chyme. This chyme is then sent to the small intestine. These are the small intestine. In these small intestine, different juices, digestive juices present help in further digestion of the food. In the small intestine, the blood carries the food, the important particle of the food, to all parts of the body. The food is absorbed in the small intestine. Absorb mean when the digested food become part of our body. What is absorption mean? Absorption mean when the digested food become part of our body. The rest food which is not useful is sent to the large intestine where water is absorbed by the blood and the feces. The wasteful food which we call feces is released through anus. The feces is released from the large intestine to outside through the anus. Now आपकी आसानी के लिए अब मैं digestive system को उर्दू में explain करूँगी कि हमारे food जो है वो किस तरह digest होता है. ठीक है, first of all food जो है हम खाते हैं मुँह के ज़रिए. मुँह में क्या होते हैं? teeth होते हैं, tongue होता है, salivary glands होते हैं. तो फर्स्ट जो है फूड जो है वो चीप्ड होता है, चबाया जाता है दांतों के ज़रिए. दांत जो है वो फूड को चबाते हैं. फूड जो है वो दांतों के ज़रिए चबाया जाता है जो सॉफ्ट हो जाता है. ठीक है,
फिर हमारे माउथ में ग्लैंड्स होते हैं, सलाइवरी ग्लैंड, जो लिक्विड प्रोड्यूस करता है सलाइवा, ठीक है। उस सलाइवा की मदद से फूड जो है वो मज़ीद सॉफ्ट हो जाता है, जिसको हम बुलस कहते हैं। वही बुलस जो है फिर टंग के ज़रिए रोल होता है और इस नाली के ज़रिए, इस नाली को हम कहते हैं फूड पाइप, खुराक की नाली या ईसोफिगस, ईसोफिगस के ज़रिए आता है स्टमक में, ठीक है। मुंह से फूड जो है ईसोफिगस, फूड पाइप या खुराक की नाली आता है स्टमक में। अब स्टमक में फूड की मज़ीद डाइजेशन होती है, तो स्टमक में डिफरेंट डाइजेस्टिव जूसेस प्रेजेंट होते हैं, उसमें होता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड। अब फूड जो है स्टमक में हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ कंबाइन हो जाता है और एक क्रीमी लिक्विड फॉर्म करता है, उसको कहते हैं खाइम। क्या कहते हैं उसको? खाइम। और फिर यहाँ पे फूड स्टमक से जाता है। अच्छा, ये याद रखें कि स्टमक में डाइजेशन के लिए फूड जो है वो 2 to 3 hours रहता है, 2 to 3 hours तक फूड जो है स्टमक में रहता है। आफ्टर 2 to 3 hours ये जो है सेंड होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, छोटी आंत जो है उसमें चला जाता है। फिर छोटी आंत में इसकी एब्जॉर्प्शन होती है। एब्जॉर्प्शन का मतलब है जब डाइजेस्टेड फूड जो है हमारे जिस्म का हिस्सा बन जाते हैं, इट मींस जब हमारा जो यूज़फुल सब्सटेंसेस है फूड के हमारे जिस्म तक चले जाते हैं, उसके हिस्सों का उसके हिस्सों तक पहुंच जाते हैं, तो फूड इज़ एब्जॉर्ब, इसको एब्जॉर्प्शन कहते हैं। और जो वेस्टफुल मटीरियल है, अनयूजफुल सब्सटेंसेस है, वो स्मॉल इंटेस्टाइन से जाते हैं लार्ज इंटेस्टाइन में, ठीक है। कहाँ जाते हैं? लार्ज इंटेस्टाइन में। वहाँ पे फिर लार्ज इंटेस्टाइन में इससे वाटर जो है वो ब्लड में शामिल हो जाता है और जो वेस्ट प्रोडक्ट है वो एनस के ज़रिए बाहर जाता है, ठीक है। फीसेस जो है वो थ्रू एनस जाते हैं आउटसाइड, ठीक है बच्चों, समझ आ गई। अब यहाँ पे आपका होमवर्क आज का है कि आपने डाइजेस्टिव सिस्टम ड्रॉ करना है, ठीक है। यू हैव टू ड्रॉ डाइजेस्टिव सिस्टम एंड लेबल द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम। थैंक यू।